सारे दोस्तों की हाल चाल जे। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज अपने भाइयों वास्ते मैं लैके आया MP5 30 बोर पिस्टल। ये कलाशन मॉडल दे विच हुंदा है जी। जिस तरह सेम कलाशन कोप है उस तरह ही इनका स्टैंड लगा हुआ है। तो देखें स्टैंड फोल्ड भी हो जाता है। तो बिल्कुल इनका लाइट वेट वजन है। तो कलाशन मॉडल दे विच बेहतरीन MP5 पिस्टल है जी 30 बोर दे विच। इहदे विच भी फंक्शन बिल्कुल कलाशन कोप ही है। सामी ऑटोमैटिक सारे ऑप्शन इहदे विच मौजूद ने। और इहदी जिहड़ी मैगजीन है वो भी तुहानूं मैं दिखाना ला के, वो भी बिल्कुल सेम जिहड़ी है ना, वो 30 गोली वाली है। इहदे 30 गोलियां पैंदियां ने। ये सिंगल भी है तो ब्रस्ट भी है। और इस तो इलावा लगदे भी कलाशनकोव तरह इहदी जिहड़ी लक्कड़ है जिहड़ी सारी शेप बनी हुई है, सारी कलाशनकोव दी एक कॉपी है। इहदी अगे कलम भी उस तरह ही लगी हुई है जिस तरह कलाशनकोव दी हुंदी है 75 मॉडल दी, या जिब सारे मॉडलों नूं लाई हुंदी है। और मैं तुहानूं इहदी दूसरी साइड दिखाना जी। इहदी दूसरी साइड चेक करो जी। बेहतरीन पिस्टल है 30 बोर जी। तो सिक्योरिटी वास्ते भी बेहतरीन है, कार सिविल डिफेंस वास्ते भी ठीक है। और गड्डी दे विच भी इहनूं आपां रख सकने हैं। बिल्कुल छोटा साइज है इहदा। ये समझ लो भी मिनी कलाशनकोव है अपने कोल। गोली भी उन्नी पवेगी। 30 गोली वाली मैगजीन है। 2 मैगजीनां होंदियां ने इहदे नाल। ते ए पिछे स्टैंड चेक करो इहदा। स्टैंड इहदा फोल्ड भी हो जाता है, फोल्ड करके भी तुहानूं दिखाने। बिल्कुल जिहड़ा ना लाइट वेट वजन हो जाता है इहदा। देखो बिल्कुल छोटा साइज है। सिक्योरिटी वास्ते गड्डी दे विच रखण वास्ते बेहतरीन वैपन है 30 बोर दे विच। बिल्कुल लाइट वेट वजन है, कोई वजन भी ज़्यादा नहीं है। और गोली भी सस्ती ते रैफल दी रैफल तुहाडी बिल्कुल लाइट वेट वजन दे विच है जी।